दोस्तों ये लड़की सॉस निकाल रही होती है, तभी सॉस खुलकर अचानक से उस डॉगी के ऊपर ना जाता है। फिर उस डॉगी को बहुत गुस्सा आता है तो वो उससे बदला लेने की सोच लेता है और जब वो लड़की सो रही होती है तब वो अपने साथी को ले जाकर उसके मुंह पर सॉस लगा देता है और जल्दी से उस रूम से निकलकर भाग जाता है और वो अपने साथी को अंदर ही बंद कर देता है। तभी जब वो लड़की सोकर उठती है फिर उस लड़की ने उस डॉगी के साथ किया कुछ ऐसा जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा। मगर वो देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में अपना प्यारा सा नाम जरूर लिखें। तो वो लड़की उस डॉगी को उठाकर गुस्से में अपने घर से भगा देती है और वो डॉगी फालतू में ही फंस जाता है।